सारे टॉयज खराब कर दिए हैं तूने। ये नए के नए टॉय का ये हाल किया है, यहाँ से निकाल देता है। पता नहीं क्या इसको दुश्मनी होती है, जो नया लाओ जो नया लाओ उसका यही हश्र है, उसको फाड़ के ही मानेगा। रुई क्यों निकालता रहता है इसके अंदर से? रुई क्यों निकाल रहा है? और फिर बैठ जाता है चुपचाप। सब समझता है और ये इसको सब पता लगता है मुझे डांट रहे हैं, मुझे बोल रहे हैं, मुंह नीचे लटका लिया है ना। और जब शैतानी कर रहा होता है तब एकदम सारी बातें ध्यान से सुन रहा है मेरी।